Let us start today's class. Yesterday I was discussing projection of the join. The formula was Is it visible? Yes, sir. So yesterday I was discussing projection of the join of 2 points on a line. Of 2 points on a line. Its formula so the concept was if you have 2 points and you are joining it, suppose P is a point, x1, y1, z1, Q is a point, x2, y2, z2. And some line is there, AB. So I want to find the projection, and this is in the R3. You know? R3. And it was given that the line has GCs. LMN. The line AB has GCs, direction cosines, LMN. So we used the shifting of the origin technique. We just shift the origin from O to P. So the formula was coming. So, projection of PQ on AB. I want to find the projection of this line. It was coming PM cos alpha plus MN cos beta plus NQ cos gamma. And you know cos alpha, beta, gamma, they are the cosine. That are the GCs. GCs I can represent by LMN. So it is L and PM was coming x2 minus x1. So it was how much? L into x2 minus x1. MN was coming y2 minus y1. So plus M y2 minus y1 and plus N z2 minus z1. So it will be the formula for projection. Is it clear? Yes, sir. So it is a formula. So what is the formula? If you know the coordinates of the point PQ, whose projection is needed, and the disease of the line, jisse projection nikalna hai, to kya hoga formula? L into x2 minus x1 plus M into y2 minus y1 plus N into z2 minus z1. Okay? It will give you the projection of PQ on A. इसके डिसीज का इनटू कर देंगे मल्टीप्लाई कर देंगे इसके डीआरसी तो हो गई x2 minus x1 प्लस m इनटू y2 minus y1 सो कीप इन माइंड ऑल दीस फॉर्मूलास इन द एक्सरसाइज वी विल बी यूजिंग दीस फॉर्मूलास व्हेन आई विल टेक एक्सरसाइज सो नेक्स्ट वी हैव Angle between two lines. Angle formula. Angle between two lines. In terms of disease. In terms of
direction cosines. Okay, if you know the direction cosines of two lines, then what is the angle between two lines? Suppose you have two lines from, I am taking A, B, and C, D. Suppose two lines given A, B, and C, D. And I want to find the angle between them. Line, straight line is curve C. Suppose it is this. Push. Not parallel, I am not saying parallel. Parallel to TVL case. पैरेलल में एंगल कितना होता है? जीरो जीरो सर। यार पैरेलल नहीं कह रहा हूँ मैं, वो तो हम पर्टिकुलर केस ले लेंगे कि टू लाइन पैरेलल एंड ऑर्थोगोनल। अभी हमारा इन जनरल टू लाइन से एबीसीडी पैरेलल तो नहीं लग रही भैया। तो पैरेलल लग रही है तो अभी आपको लाइन ऐसे और ये लाइन आपकी लाइन है तो इसलिए मैंने आई एम नॉट टेकिंग द एंड पॉइंट्स, सेगमेंट्स नहीं है, लाइंस है। दे विल बी इंटरसेक्टिंग व्हेन यू विल टेक इंक्रीज ए एंड एफ, ये इंटरसेक्ट करेंगे कहीं पे। तो लेट अस सपोज इट इज गिवन, लेट ए बी एंड CD be two given lines. And DCs are given to you, whose direction cosines are, suppose L1, M1, N1. N1 and L2, M2, N2 respectively. It is given to you. So what I will do? I will draw two lines parallel to A, B, and C, D. Draw two lines. It is your O, X, Y, Z. I am drawing two lines parallel to A, B, and C, D. Suppose this line is parallel to like this. इनके parallel line खींचती हमने O, और इसको आप लोग दे रहे हैं कुछ P, OB parallel to AB, coordinate X1, Y1, Z1, and suppose this line is parallel to this. ये इसके पैरेलल है। तरीके से ये इसके पैरेलल है, ओ क्यू इसका नाम है, ओ क्यू एक्स टू वाई टू जेड टू ना। सबसे पहले हमने क्या किया, वी आर जस्ट ड्राइंग सर ओ क्यू सी डी के पैरेलल है ना। जी जी इसे हम लिख देते हैं सर, लिख दे रहा हूँ पॉइंट को। वो ड्राइंग में थोड़ा सा नहीं दिख रहा होगा आपको, लेकिन पैरेलल है। अगर आप चाहे तो इसको ऐसे पैरेलल बना लो, अगर पैरेलल नहीं लग रही है तो सी जी को थोड़ा पैरेलल कर दीजिए तो आपकी ज्योमेट्री है सी डी, मतलब ये इस तरीके से लाइन थी टू,
ओ क्यू के पैरेलल सी डी ऐसे थी और ये ए बी इसके पैरेलल ऐसे, ठीक है, इट वाज सी डी. सो वी हैव ड्रॉ ओ पी पैरेलल टू ए बी एंड ओ क्यू पैरेलल टू सी डी. ओके क्लियर है भाई. पी के कोऑर्डिनेट क्या आते हैं, एक्स वन वाई वन जेड. ये हमारे पास लाइन आ गई, ये सी डी लाइन. ओरिजिन आपने ले लिया तो एक ओरिजिन. नाउ और पी के कोऑर्डिनेट्स क्या कंसीडर कर लिया आपने, लेट पी हैज एक्स वन वाई वन जेड वन, क्यू हैज एक्स टू वाई टू जेड. एंड लेट अस सपोज लेट ओ पी डिस्टेंस इज आर वन. ये जो डिस्टेंस हमने मान लिया आर वन है ना, रेडियल डिस्टेंस. आपका डिस्टेंस आर वन आपका नॉर्मल डिस्टेंस मतलब. एंड लेट ओ पी इज आर वन एंड ओ क्यू इज आर टू. डिस्टेंस निकाल सकते हैं यहाँ पे. एंड सपोज थीटा इज द एंगल बिटवीन ओ पी एंड ओ क्यू. दिस इज एंगल थीटा. दैट ओ पी इज आर वन, ओ क्यू इज आर टू एंड थीटा बी द एंगल, थीटा बी द एंगल बिटवीन ओ पी एंड ओ क्यू. So what about angle between AB and CD? Also theta, sir. Yes, quite obvious because these two lines are parallel. So right, obviously theta is the angle between AB and CD. Because OP is parallel to AB and CD is parallel to OP. ठीक है. And now I will use the concept of projection because we have derived several formulas for projection so far. So I will be using the projection concept. So I will take the projection of OP on OQ. Projection of OP on OQ. Means projection of line segment on the line, you can say. So the projection, the projection of OP, OP segment है ना, OP क्या है, joining O and P, right, joining origin 0 0 0 and P, x1 y1 z1 on the line OQ, on the line OQ with DCs. OQ के DCs क्या थे, L2 M2 N2. अभी हमने जो पोस्ट किया इस क्या होंगे भाई, अभी आई जस्ट डिराइव द फॉर्मूला, प्रोजेक्शन ऑफ PQ ऑन AB, जिसका प्रोजेक्शन निकालना था उसके TRs और जिस लाइन पर प्रोजेक्शन निकालना है उसके डीसीज. ये तो फॉर्मूला था एक्स टू माइनस एक्स वन. सो व्हाट इज द फॉर्मूला हियर, प्रोजेक्शन ऑफ ओपी ऑन ओक्यू. सो इस डीसीज आर एल टू एम टू एन टू एंड कोऑर्डिनेट्स एक्स वन माइनस जीरो वाई वन माइनस जीरो जेड वन माइनस जीरो है ना. इट विल बिकम व्हाट,
एल टू एक्स टू एक्स वन माइनस जीरो प्लस एम टू वाई वन माइनस जीरो प्लस एन टू जेड वन माइनस जीरो बाई डेट फॉर्मूला प्रोजेक्शन ऑफ ओपी ऑन ओक्यू. सो क्या था एक्स वन माइनस जीरो इंटू एल टू प्लस वाई वन माइनस जीरो इंटू एम टू प्लस जेड वन माइनस जीरो. अगर ओक्यू का ओपी प्रोजेक्शन लेना होता तो फॉर्मूला क्या होता भाई प्रोजेक्शन ऑफ ओक्यू ऑन ओपी. सर एल वन एक्स टू प्लस एक्स टू माइनस सर एल प्लस वाई टू माइनस जीरो एम वन वाई टू माइनस m1 n1 y2 minus y2 minus 0 plus n1 z2 minus 0. जिस लाइन पे प्रोजेक्शन निकालना होता है उस लाइन की डिसीज और जिसको निकालना है उसके कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस है ना, दैट इज द फार्मूला. यहाँ पर सिंपली हो गया. आप उस तरीके से भी ले सकते थे, एक ही बात है. यहाँ पर आप उसे ले लेंगे अगर तो l1 लिख देता हूँ, फार्मूला से ड्राइव करना है वो सेम थिंग है. तो l2 x1 minus 0 plus this. So it is nothing but l2 x1 प्लस एम टू वाई वन प्लस एम टू जेड वन. दिस इज द नाउ वन मोर फॉर्मूला. इफ यू हैव एंगल so I have already tried one more formula also the projection of OP on OQ is क्या फॉर्मूला होता है अगर प्रोजेक्शन आपको निकालना है अगर एंगल पता है तो एंगल ओपी कॉस थीटा ये हमने ड्राइव किया था और ओपी इज हाउ मच आर वन कॉस थीटा क्योंकि ओपी को मैंने सपोज किया हुआ है आर वन. So it is also one of the projection formula. So both are the same. So I can write, therefore I can write L2 X1 plus M2 Y1 plus N2 Z1 is equal to R1 cos theta because both are the projection formulas. So I can write this and I can equate it. Suppose it is your sum equation number one. But we have already done, if you remember, x1 is equal to L1 R1, y1 is equal to M1 R1, and z1 is equal to N1 R1. It was a relation in x. L and R, R was the distance. Drive किया था formula ये आपका dr के term में याद है? Yes sir. हाँ. So it was a formula relation. I give the important relation between x, m and r. Where x, y, z are the coordinates of p. So it was a formula relation between direction and cosines of a given line. So x1 is equal to L1 R1, y1 is equal to M1 R1, z1 is equal to N1 R1. It is the relation. So putting these value in 1. So 1 implies second one ne value put kar di. So it will be how much? L2 x1 is L1 R1. So R1 is common. So I can write L1 M2 plus M1 M2 plus N1, N2, R1 is common because R1 is in every term. This equal to R1 cos theta or you can say
और cos theta is equal to n1 and this is cancel out. So I got n1 and n2. Okay. So it is the formula in terms of direction cosine. Or you can write theta is equal to cos inverse, is इधर ले जाइए cos inverse l1 l2 plus m1 m2 plus n1 n2. Okay, so if you know the direction cosines of two lines, angle will be what? Just take the product of their indices and its cos inverse, the angle. Okay, so it is in terms of is it clear? Yes sir. Yes sir. Yes sir. ये सारे फॉर्मूलाज आपको ध्यान रखने, वैसे तो सिंपल फॉर्मूला आप देख सकते हैं, ये प्रॉब्लम्स में आपको ये फॉर्मूला यूज करने होंगे सारे, फॉर फाइंडिंग एंगल्स, फॉर फाइंडिंग प्रोजेक्शन. सो हियर आई यूज द कंसेप्ट ऑफ प्रोजेक्शन. टू प्रोजेक्शन हमने कंपेयर किया आपस में और उससे ये फॉर्मूला ड्राइव कर दिया. इसका एक और अल्टरनेटिव मेथड भी है, वो भी आप कर सकते हैं प्रूफ में इसका, दैट इज ऑल्सो सिंपल मेथड. देखो इसका अल्टरनेटिव प्रूफ भी है, आई कैन टेक अल्टरनेटिव प्रूफ. इसी जो हमने अभी लिखा एक्स वन, वी नो दैट x1 is l1 r1, y1 is m1 r1, z1 is n1 r1, and similarly x2 is l2 r2, y2 is m2 r2, and z2 is n2 r2. Okay, now if I am finding pq square, what is pq square? PQ means what? The distance between these two. What is the distance between PQ? P and Q? X2 minus X1. So I am taking square. Yes. So I am taking square. So I am removing the square root. It is a formula. And when you will open it, it will become X1 square plus Y1 square plus Z1 square. I am writing in arranging the terms. Plus x2 square plus y2 square plus z2 square and minus twice of x1 x2 plus y1 sir, y2 आवाज नहीं आ रही आपकी. प्लस z1. आवाज नहीं आ रही आपको? हेडफोन सही करिए अपना. किसी को नहीं आ रही है? हेलो. नो सर, आ रही है. आ रही है. नहीं आ रही भी चेक करिए अपने कनेक्शन में. आपके कनेक्शन में प्रॉब्लम होती है आपसे कहते हैं. ठीक है, विजिबल है, सबको विजिबल है? यस सर. सो आई एम जस्ट यूजिंग सिंपल दिस फॉर्मूला. ओके, जस्ट ओपन द स्क्वायर रूट एंड स्क्वायर एंड अरेंजिंग द टर्म्स एंड यू नो व्हाट इज दिस x1 स्क्वायर प्लस y1 स्क्वायर प्लस z1 स्क्वायर. कैन आई राइट इट r1 स्क्वायर? यस सर. दिस इज r1, दिस इज डिस्टेंस बिटवीन op, है ना? सो r1 स्क्वायर plus r2 square and plus twice, and x1 is how much? L1 r1, x2 is l2 r2. So I can write twice of r1 r2 l1 l2 plus m1 m2 plus n1 n2. ऐसे लिख सकते हैं भाई. x1 की वैल्यू पुट कर दी l1 r1, x2 is l2 r2, take r1 r2 आउटसाइड, so you will be getting this. So it is your PQ square. Suppose it is equation number A. And also, by the cosine formula,
ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, एक कोसाइन फॉर्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री का, अगर याद हो आपको क्या होता है कि पी क्यू, इफ यू हैव दिस, यू हैव दिस ओ पी क्यू एंड एंगल इज थीटा, सो व्हाट इज द फॉर्मूला, पी क्यू स्क्वायर इज इक्वल टू ओ पी स्क्वायर प्लस ओ क्यू स्क्वायर माइनस ट्वाइस ओ पी इंटू ओ क्यू कॉस थीटा. ठीक है, एक फॉर्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री का, भाई आपने पढ़ा हुआ, नहीं पढ़ा है तो रिकॉल कर लीजिएगा. इट इज अ फॉर्मूला पी क्यू स्क्वायर इक्वल टू ओ पी स्क्वायर प्लस ओ क्यू स्क्वायर माइनस टू ओ पी ओ क्यू कॉस थीटा. यहाँ पर सबकी वैल्यूज पुट कर दीजिए, ओ पी इज आर वन स्क्वायर प्लस ओ क्यू स्क्वायर इज आर टू स्क्वायर माइनस टू आर वन आर टू कॉस थीटा. सो इट इज इक्वेशन बी. अब ए और बी को जब आप कंपेयर करेंगे तो ए एंड बी लेफ्ट हैंड साइड्स आर सेम, सो राइट हैंड साइड इज सेम. What will happen? Cos theta will be how much? R1 square cancel out, R2 square cancel out. You will be getting cos theta is equal to, yeah? So from A and B, we get cos theta is equal to, वही formula जाएगा आपको जो आपने try किया है, L1 L2, L1 L2. It was an alternative proof. You can see it is also easy proof. Sir, इसमें minus b तो आएगा. हैं? Minus b तो होगा sir compare करने पर. Minus b आएगा, यहाँ plus तो नहीं होता था. एक तो यहाँ minus है ना. Sorry, यहाँ plus गलत दिख दिया. यहाँ minus था ना, ये minus. ये minus है यहाँ पे. Sorry. Okay. Yes, ये माइनस है ना, माइनस टू आ रहा है. हाँ, सब्ट्रैक्शन कर लीजिए. थैंक यू. सो इट विल बी द प्रॉब्लम फॉर दिस, तो आप माइनस कर दीजिए. इट विल बी माइनस. सर आपका गूगल क्लासरूम बन गया क्या? सर गूगल क्लासरूम नहीं बनाया, मैंने बताया था ग्रुप में गूगल क्लासरूम में प्रॉब्लम हो रही है, उस पर रिकॉर्डिंग अच्छी नहीं होती है, साउंड प्रॉब्लम रहेगी. जो लोग यूज कर चुके उन्होंने बताया जूम इज द बेस्ट फॉर क्लासेस. नहीं सर, क्लासरूम क्लासरूम सच में असाइनमेंट होमवर्क की सब मिलता है नोट्स. अच्छा, गूगल क्लासरूम अभी तो बनेगा, अभी असाइनमेंट्स वगैरह की बात होगी तो बनेगा. आप अपने नोट्स बनाते रहे, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके नोट्स बनाते रहे सब लोग. मैं आपसे बीच बीच में मांग करूंगा. बोलिए सर. पीडीएफ फॉर्मेट में अगर मिल जाती तो ज्यादा बढ़िया रहता सर. हैं सर, पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाते नोट? यार यहाँ पे पूरा लिख के आपको मिल रहा है वीडियो लेक्चर में, आप कह रहे हैं पीडीएफ मिल जाता है. ये पीडीएफ भी है आपकी, इसको एक बार डाउनलोड कर लीजिए और फिर देखते रहिए आपस में. आई थिंक इट इज बेटर देन पीडीएफ. नो? Yes sir. Yes sir. Here? Yes sir. इसमें तो you have all the things. जिसे आप अपने नोट्स बनाएंगे सब लोग, अपने जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसके नोट्स बनाइए आप सब, लिखिए रोज डेली का होमवर्क अपना आपका ये है. Whatever I am explaining you here, you will make neat and clear notes. उसको मुझे आप बीच में आपसे मांगूंगा तो आप सबमिट करेंगे. I will keep evaluating your notes. जो भी पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर मैं हेडिंग डाल के ऐसे ही आप अपने नोट्स बनाएंगे. ठीक है, उससे आपका रिवीजन रहेगा. okay, और आपके खुद के पीडीएफ तैयार हो जाएंगे. जैसे आप क्लासेस में आते थे रेगुलर तो कॉपी में लिखते थे, नहीं लिखते थे? अब आप क्लासेस में तो नहीं आ रहे हैं यहाँ पर, लेकिन जो मैं आपको लिख रहा हूँ अभी तो आप नहीं लिख सकते एकदम, लेकिन उसे बाद में आप लेक्चर को देख के अपने नोट्स बना सकते हैं आराम से. उससे आपके पास आपका एक कलेक्शन ऑफ नोट्स हो जाएगा, आपको फायदा देगा आगे. ठीक है, तो आप लोग नोट्स बनाइए. मैं बीच में मांगूंगा किसी से भी कि भाई अपने नोट्स सबमिट करें आप, तो जिससे मांगूंगा उसे अपने नोट्स सबमिट करते होंगे आप. ओके सर. हाँ, मैं बीच बीच में कहता रहूंगा. ठीक है, चलिए
आज मैं बता दूंगा कि किससे नोट्स लूंगा मैं अभी। तो देयर आर सम कॉरोलरीज, क्या होती है कॉरोलरी मींस, जो हमने से रिजल्ट प्रूफ किए हैं इसके ऊपर स्मॉल रिजल्ट होते हैं इसे कॉरोलरी कहते हैं। जैसे थ्योरम होती है मेन, तो थ्योरम के अंदर कुछ स्मॉल रिजल्ट निकल के आ जाते हैं, दैट इज कॉल्ड कॉरोलरी। थ्योरम इज द मेन रिजल्ट एंड कॉरोलरी इज द स्मॉल रिजल्ट ऑफ द मेन थ्योरम। जैसे आपके पास अगर कॉस थीटा का रिजल्ट हमने निकाल दिया ऑलरेडी, सो वन कॉरोलरी इज यू हैव यू नो साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू हाउ मच, वन माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब वन को आई कैन राइट, क्या कैन आई राइट वन इज एल वन स्क्वायर, ये कितना था याद है? यस सर। कितना था ये? वन था सर। वन सर, वन इक्वल्स टू वन। यस, यू नो वी हैव ट्राइबल रिजल्ट एल वन स्क्वायर प्लस एम वन स्क्वायर प्लस एम वन स्क्वायर इक्वल टू वन। तो वन को आई कैन राइट दिस है ना, प्रोडक्ट है वन इंटू वन एंड माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। कॉस स्क्वायर थीटा इज हाउ मच, अभी हमने निकाला है कॉस थीटा का फॉर्मूला एल वन एल टू प्लस एल वन एल टू प्लस एम टू। हाँ yes plus n yes. So I want to derive one small formula for sin square theta. Now by the Lagrange's identity, ek Lagrange's identity likhi thi aapko yaad ho maine, if you have this so that is called Lagrange's identity, it can be written as l1 m2 minus l2 m1 square plus साइक्लिक है। देखो एल वन एम टू माइनस एल टू एन वन, एल वन के बाद क्या आएगा एम वन, एम टू के पास एन टू, माइनस एल टू के पास आता है साइक्लिक में एम टू एन वन होल स्क्वायर प्लस नाउ एम वन के बाद आएगा एन वन एन टू के बाद साइक्लिक मीन्स इस तरीके से यू हैव एल एम एन। सो एम वन के बाद एन वन, एन टू के बाद एल टू, एम टू के बाद वॉट इज एन टू एल वन होल स्क्वायर है ना। दिस कैन बी रिटन एज दिस, ये कैसा है, इट इज योर लैग्रेंजीज आइडेंटिटी। एक आइडेंटिटी है लैग्रेंजीज आइडेंटिटी। सो दिस इज द एंगल इन टर्म्स ऑफ थीटा, दैट मीन्स साइन थीटा इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ दिस टर्म। इसका अंडर रूट अगर हम ले लें तो ये आपको साइन थीटा दे देगा, इफ यू वांट टू फाइंड साइन ऑफ थीटा। ओके, एंड सिमिलरली यू कैन फाइंड टेन थीटा। If you want to find tan of this, so tan theta you can find sin theta upon cos theta. So you have a sin theta cos theta value put kar denge, it will give you tan. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. That is one result. One more result, second result. You can find the angle between DRs, directional ratios. The angle between two lines whose direction ratios, DR क्या बताया था मैंने, जो रेशियो में होगा कोई भी रेशियो, सपोज दे आर गिविन ए वन बी वन सी वन एंड and a2 b2 c2, a2 b2 c2 respectively, then theta is equal to cos inverse a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 upon अंडर रूट ए वन स्क्वायर
प्लस बी वन स्क्वायर प्लस सी वन स्क्वायर ए टू स्क्वायर प्लस बी टू स्क्वायर प्लस सी टू स्क्वायर। ये फॉर्मूला कैसे आया भाई? देखो ये रेशो हमने एक निकाला था, अगर आपको याद हो एल वन की वैल्यू निकाली थी हमने ए वन अपॉन अंडर रूट है ना, ये रेशो था एल वन का एम वन का, एम वन बाद बी वन अपॉन प्लस सी वन स्क्वायर एंड सो ऑन। तो यहाँ पे जो आपने फॉर्मूला भी निकाला है कॉस थीटा इज इक्वल टू ये जो था L1, तो L1 की वैल्यू पुट कर देंगे है ना, L1 इज हाउ मच A1 अपॉन दिस, L2 इज A2 अपॉन दिस, तो बाय अरेंजिंग द टर्म्स यू विल बी गेटिंग दिस इन टर्म्स ऑफ dr A1 A2 प्लस B1 B2 प्लस C1 C2। ओके नाउ इफ theta is, if lines are orthogonal, perpendicular, then what will happen? Agar orthogonal hai, theta is how much? Cos theta is equal to 90 degree, hai na? 90 degree means cos theta is 0. So, yahan pe agar hum cos theta rakhenge is problem mein, toh it means what? This implies that L1, L2 plus M1, M2 plus N1, N2 is equal to 0. है ना? आएगा नहीं आएगा? Also, या A1, A2 यहाँ पे put कर दें, plus B1, B2 plus C1, C2 is equal to 0. It means what? Two lines are orthogonal if and only if this relation holds. इसका converse भी true है.